फ्रेंड्स, आज हम लोग वीवो V25e FRP तोड़ेंगे UMT की मदद से। आपका UMT का 0.7A वर्जन होना चाहिए। आप सपोर्ट साइट से डाउनलोड कर ले सकते और UMT डोंगल आपका पास होना चाहिए। तो कैसे करना है ज़रा देखिए। पहले मोबाइल को स्विच ऑफ कर लीजिए। इसका बाद आपको फॉर्मेट एपीएस में के अंदर जो रीसेट FRP ये चुन लेना है। इसका बाद यहाँ पे जो ऑटो है इसमें वीवो आप सिलेक्ट कर लीजिए और मॉडल नंबर ऑटो डिटेक्ट रहने दीजिए। डिजेबल ऑथ में क्लिक हटा दीजिए। डिजेबल ऑथ में जो क्लिक है इसमें क्लिक हटा दीजिए। देखिए ये तीनों क्लिक था, फोर्स ब्रूम, डिजेबल ऑथ और डंप प्रीलोडर, ये तीनों क्लिक एक साथ हम हटा दिया। इसका बाद PLEX प्लॉट इसमें क्लिक लगाना है और इसमें वीवो सेट कर लेना है। पहले से है तब भी सेव कर सेट कर लेना है। इसके बाद आप एग्जीक्यूट में क्लिक करना है। अभी आपको मोबाइल का वॉल्यूम अप डाउन प्रेस करके वो केबल इंसर्ट करना है। देखिए एक मोबाइल कनेक्ट हो गया। FRP वो तोड़ दे। ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसा अच्छा नया नया वीडियो आपको मिलते रहेगा। देखिए FRP रीसेट ओके, ठीक है ना। आप प्रोडक्ट ब्रांड मॉडल वर्सन आप देख सकते जो PD2215F आप सर्च कर सकते ये कौन सा मॉडल है। और बूट लोडर स्टार्टस ये सब लॉक था, इसका बावजूद भी ये तोड़ दिया। थैंक यू फ्रेंड्स, ऑल द बेस्ट।